होता है। गोरी कौवी एक प्लेट में बैठी हुई खिचड़ी खा रही थी। कालू कौवा भी आ जाता है और गोरी के साथ खिचड़ी खाने लगता है। कालू, तेरी चोंच बहुत गंदी है, जाओ नदी में पहले अपनी चोंच साफ करके आओ, तब खाना खिचड़ी मेरे साथ। ही बोलोगी, गंदा ही बोलोगी, काली कल्टी, गंदी शक्ल वाली डायन। कालू, मैंने तुम्हें एक कही और तुमने मुझे चार चार सुना दिया। चुप कर जा कालू, वरना वरना। क्या काली माँ की, काली चुड़ैल गोरी कौवी की अब बर्दाश्त खत्म हो गई थी। वो झाड़ू उठाती है और कालू कौवे को जोर जोर से मारने लगती है। छोड़ो मुझे, छोड़ो। कालू कौवा भागकर खिड़की में बैठ जाता है। बदला लूंगा, मैं भी बदला लूंगा, छोड़ूंगा नहीं तुझे। ऐसे बोलता हुआ कालू कौवा घर से निकल जाता है। चिड़िया चिड़िया, मारा मुझे, बहुत मारा है। उस काली कल्टी गौरी ने मुझे बहुत मारा है। कालू भैया, आप दोनों की लड़ाई तो कभी खत्म नहीं होती। चिड़िया, तुम भी अपना झाड़ू दो, मैं भी गोरी कौवी को झाड़ू से मारूंगा। ये सुनकर रानू चिड़िया हंसने लगती है। कालू भैया, आप दोबारा पीटोगे? अच्छा, ये यही है कि आप जाकर गोरी से सुलह कर ले, वरना वो आपको बहुत मारेगी। अगर वो कवि है तो मैं भी कालू कौवा हूँ, इस बार तो हिसाब बराबर होगा। कालू कौवा उड़ता हुआ जा रहा था कि एक तोता बैठा रो रहा था। कालू कौवा मिट्ठू तोते के पास जाता है। मिट्ठू, तुम यहाँ रो क्यों रहे हो? एक दुष्ट चील ने मेरी पत्नी को खा लिया है। अब मैं अकेला रह गया। वो चील मेरी पत्नी को भी खा सकती थी, फिर तुम्हारी पत्नी को क्यों खाया? तोते, मुझे बताओ, चील कहाँ रहती है? पहाड़ों के पास बड़े पेड़ पर रहती है। वो चील कहाँ रहती है? पहाड़ों के पास बड़े पेड़ पर रहती है। वो कालू कौवे को एक उपाय आता है, भागता हुआ पहाड़ों के पास जाता है। चील दीदी, छोटे पंछी खाकर तुम्हारा पेट नहीं भरेगा, कोई बड़े पक्षी खाओ। बड़े कौवे, क्या करूं, कोई बड़ा पक्षी मिलता ही नहीं अभी तक। कल ही बड़ी मुश्किल से मिट्ठू तोते की पता है। गोरी कौवी एक प्लेट में बैठी हुई खिचड़ी खा रही थी। कालू कौवा भी आ जाता है और गोरी के साथ खिचड़ी खाने लगता है। कालू, तेरी चोंच बहुत गंदी है, जाओ नदी में पहले अपनी चोंच साफ करके आओ, तब खाना खिचड़ी मेरे साथ। ही बोलोगी, गंदा ही बोलोगी, काली कल्टी, गंदी शक्ल वाली डायन। कालू, मैंने तुम्हें एक कही और तुमने मुझे चार चार सुना दिया। चुप कर जा कालू, वरना वरना। क्या काली माँ की, काली चुड़ैल गोरी कौवी की अब बर्दाश्त खत्म हो गई थी। वो झाड़ू उठाती है और कालू कौवे को जोर जोर से मारने लगती है। छोड़ो मुझे, छोड़ो। कालू कौवा भागकर खिड़की में बैठ जाता है। बदला लूंगा, मैं भी बदला लूंगा, छोड़ूंगा नहीं तुझे। ऐसे बोलता हुआ कालू कौवा घर से निकल जाता है। चिड़िया चिड़िया, मारा मुझे, बहुत मारा है। उस काली कल्टी गौरी ने मुझे बहुत मारा है। कालू भैया, आप दोनों की लड़ाई तो कभी खत्म नहीं होती। चिड़िया, तुम भी अपना झाड़ू दो, मैं भी गोरी कौवी को झाड़ू से मारूंगा। ये सुनकर रानू चिड़िया हंसने लगती है। कालू भैया, आप दोबारा पीटोगे? अच्छा, ये यही है कि आप जाकर गोरी से सुलह कर ले, वरना वो आपको बहुत मारेगी। अगर वो कवि है तो मैं भी कालू कौवा हूँ, इस बार तो हिसाब बराबर होगा। कालू कौवा उड़ता हुआ जा रहा था कि एक तोता बैठा रो रहा था। कालू कौवा मिट्ठू तोते के पास जाता है। मिट्ठू, तुम यहाँ रो क्यों रहे हो? एक दुष्ट चील ने मेरी पत्नी को खा लिया है। अब मैं अकेला रह गया। वो चील मेरी पत्नी को भी खा सकती थी, फिर तुम्हारी पत्नी को क्यों खाया? तोते, मुझे बताओ, चील कहाँ रहती है? पहाड़ों के पास बड़े पेड़ पर रहती है। वो चील कहाँ रहती है? पहाड़ों के पास बड़े पेड़ पर रहती है। वो कालू कौवे को एक उपाय आता है, भागता हुआ पहाड़ों के पास जाता है। चील दीदी, छोटे पंछी खाकर तुम्हारा पेट नहीं भरेगा, कोई बड़े पक्षी खाओ। बड़े कौवे, क्या करूं, कोई बड़ा पक्षी मिलता ही नहीं अभी तक। कल ही बड़ी मुश्किल से मिट्ठू तोते की पता है।
कालू भैया, आप दोनों की लड़ाई तो कभी खत्म नहीं होती। चिड़िया, तुम भी अपना झाड़ू दो, मैं भी गोरी कौवी को झाड़ू से मारूंगा। ये सुनकर रानू चिड़िया हंसने लगती है। कालू भैया, आप दोबारा पीटोगे? अच्छा, ये यही है कि आप जाकर गोरी से सुलह कर ले, वरना वो आपको बहुत मारेगी। अगर वो कवि है तो मैं भी कालू कौवा हूँ, इस बार तो हिसाब बराबर होगा। कालू कौवा उड़ता हुआ जा रहा था कि एक तोता बैठा रो रहा था। कालू कौवा मिट्ठू तोते के पास जाता है। मिट्ठू, तुम यहाँ रो क्यों रहे हो? एक दुष्ट चील ने मेरी पत्नी को खा लिया है। अब मैं अकेला रह गया। वो चील मेरी पत्नी को भी खा सकती थी, फिर तुम्हारी पत्नी को क्यों खाया? तोते, मुझे बताओ, चील कहाँ रहती है? पहाड़ों के पास बड़े पेड़ पर रहती है। वो चील कहाँ रहती है? पहाड़ों के पास बड़े पेड़ पर रहती है। वो कालू कौवे को एक उपाय आता है, भागता हुआ पहाड़ों के पास जाता है। चील दीदी, छोटे पंछी खाकर तुम्हारा पेट नहीं भरेगा, कोई बड़े पक्षी खाओ। बड़े कौवे, क्या करूं, कोई बड़ा पक्षी मिलता ही नहीं। अभी तक कल ही बड़ी मुश्किल से मिट्ठू तोते की